हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम शरबत ए तूत स्याह के बारे में बात करेंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल काम की नॉलेज। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगे नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। सिपजर शरबत ए तूत स्याह में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो अक्सर खांसी से जुड़ी सांस और सूजन को कम करने में मदद करते हैं। सिपजर शरबत ए तूत स्याह गले में सूजन और दर्द के लिए प्रभावी होता है। आवाज़ की पिच में सुधार करता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह गले की खरांश और जलन को दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह गले की बढ़ी हुई ग्रंथियों और आवाज़ की गड़बड़ी के लिए भी काफ़ी उपयोगी होता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह गले की खरांश, सूजन, जलन और टॉन्सिल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह सामान्य सर्दी और खांसी की रोकथाम और उपचार के लिए उपयोग किया जाता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह का इस्तेमाल खांसी, सर्दी और गले की खरांश के लिए भी काफ़ी उपयोगी होता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह सीने में जकड़न, नाक की सूजन, जुकाम, खांसी और सर्दी में नींद न आना जैसी समस्याओं को दूर करता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह एंटी एलर्जी के रूप में काम करता है जो खांसी को कम करता है और सांस की समस्याओं और एलर्जी से राहत प्रदान करने में मदद करता है। यह गले की खरांश और गले के दर्द को भी ठीक करता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण गले की जलन को प्रभावी ढंग से ठीक करते हैं। सिपजर शरबत ए तूत स्याह खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। सिपजर शरबत ए तूत स्याह में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जिसका उपयोग खांसी से जुड़ी और सांस से जुड़ी सभी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। अब बात करते हैं इसका यूज करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए मिल सकते हैं। यह प्रोडक्ट पूरी तरीके से आयुर्वेदिक होता है, इसलिए इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने के लिए नहीं मिलता है। अब बात करते हैं इसकी डोज किस तरीके से लेना चाहिए। एक अडल्ट व्यक्ति 20 से 40 ml दिन में एक बार पानी के साथ यूज कर सकता है या फिर आपके डॉक्टर या हकीम ने जिस तरीके से आपको बताया है उस तरीके से आप इसकी डोज ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसे ख़रीदना कहाँ से है। इसे ख़रीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ख़रीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन ऑर्डर बुक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और किसी मेडिसिन से रिलेटिव आपका कोई सवाल है तब आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।